वाह इतने सारे खिलौने। अच्छा है, ये क्या है? तो ट्रैक्टर है। सबका एक्सीडेंट हो गया है। चलो सबको बचाएंगे बारी बारी से। चलो देखते हैं। वाह इसमें हम सब कलेक्ट करेंगे। चलो ये क्या है? सबसे पहले हम क्या उठाते हैं? ट्रैक्टर। ट्रैक्टर तुम ठीक तो हो? वाह ये तो ठीक है। चलो हम इसको इसमें डाल देते हैं, ट्रैक्टर चलेगा। वाह ये क्या है? ये तो बस है। बहुत तेज चलती है क्या? हाँ हाँ ये चलती है। चलो इसको रख देते हैं। ये क्या है? वाह ये तो अच्छी है। चलो बहुत अच्छी है। ये तो पुलिस की गाड़ी है। वाह स्काइपर है। चलो स्पाइडर है, इसको रखते हैं। स्पाइडर कार। वाह ये क्या है? वो स्पाइडर कार है। वाह ये तो बहुत अच्छी है। चलो इसको इसमें रख देते हैं। वाह इतने सारे खिलौने। चलो इसको क्या करते हैं? ये खिलौने हैं। वाह ये तो कार है, बड़ी अच्छी रहे। चलो इसको इसमें रख देते हैं। वाह ये क्या है? स्पाइडर कार। वाह स्पाइडर कार है, बहुत अच्छी। तो चल रहा है, ये तो ठीक है। चलो इसको इसमें रख देते हैं। वाह ये क्या है? ये तो स्कूल बस है। स्कूल बस, तुम चल नहीं रही हो। चलो हम तुम्हें ठीक करेंगे। इसको इसमें रख देते हैं। वाह ये क्या है? ये तो डंपर है। नहीं ये तो क्रेन है। नहीं नहीं नहीं, क्रेन भी नहीं है। ये क्या है? ये गैस वाली कार है। वो तो गैस लेती है। तो इसको इसमें रख देते हैं। वाह ये क्या है? चलो इसको उठाते हैं। तुम ठीक हो? ये तो एनिमल कार है। ओहो एनिमल ट्रक। चलो इसमें रख देते हैं। हाँ ये क्या है? वाह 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 ये तो अच्छा है, इसको रख देते हैं। ये देखो स्पाइडर कार। स्पाइडर कार बहुत तेज चलती है। वाह स्पाइडर कार, ये तो जा रही है एकदम ठीक है। इसको इसमें रख देते हैं। वाह ये तो बिलोरो है। ये वाह ये तो एकदम चल रही है, तो भाग रही है। बहुत अच्छा। जो इसको इसमें रख देते हैं। ये क्या है? तो प्लेन है। चलो हेलीकॉप्टर, इसको इसमें रख देते हैं। देखो हमने इतना सारा खिलौना पाया। वाह ये क्या है? ये तो लवली बस है। चलो बेटा इसमें भी जाओ तुम। वाह ये तो टैक्सी है। बहुत खूब, तुम इसमें आ जाओ। वाह ये तो टेम्पर है, टेम्पर कार तो चलती है। बहुत अच्छा, बहुत खूब। इसको इसमें रख देते हैं। ये क्या है? ये तो स्पाइडर कार। चलो बेटा तुम इसमें आ जाओ। हमने इतना कलेक्ट किया, लाइक का सब्सक्राइब करो। ऐसे ऐसे वीडियो मेरे पास मिलते रहेंगे बेटा। गुड बाय।